दोस्तों, यहाँ की हवा वाकई अलग महसूस होती है। कुछ कदम चलने के बाद ही सांस तेज हो जाती है। अब समझ आ रहा है कि एवरेस्ट बेस कैंप तक पहुँचना। जरा ऊपर देखिए, ये विशाल पक्षी हिमालय की चोटियों के ऊपर कितनी आसानी से उड़ रहे हैं। ऐसा दृश्य शायद जिंदगी में एक बार ही देखने को मिलता है। मैं पिछले 10 मिनट से कोशिश कर रहा हूँ कि एवरेस्ट और मैं एक ही फ्रेम में सही दिखें, लेकिन सच कहूँ यहाँ हर एंगल पोस्ट कार्ड जैसा लगता है। मुझे यकीन नहीं हो रहा कि मैं ये देख रहा हूँ। अभी कुछ देर पहले बर्फ गिर रही थी और अब पूरे हिमालय के ऊपर एक खूबसूरत इंद्रधनुष दिखाई दे रहा है। पूरे दिन की ट्रैकिंग के बाद सब लोग यहाँ इकट्ठा हुए हैं। ठंड बहुत है, लेकिन इन कहानियों और इस माहौल ने सारी थकान भुला दी है।